अभी हम लोग के किसिंग कॉलोनी में एक वॉशिंग मशीन देखने के लिए आए हुए हैं। भैया का कहना है कि आज 5 दिन से मशीन चालू नहीं हो रहा है, वॉश हो रहा है लेकिन स्पिन नहीं हो रहा है, पानी नहीं निकल रहा है। तो हम लोग भी सिस्टम को स्टार्ट करके पहले एक बार चेक कर लेते हैं। हम लोग स्टार्ट करके टाइमिंग दे दिए हैं 8 मिनट में, और थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं। पहले ड्रेन होगा पानी, उसके बाद स्टार्ट होगा। कुछ देर इंतज़ार करने के बाद मशीन अपने आप चलना स्टार्ट हो गया। भैया बोल रहे ये कैसे हो गया, आप लोग आए तो मशीन स्टार्ट हो गया, और हम लोग 5 दिन से आज परेशान है तो मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। ये संजोग की बात है, किसी तरह कुछ प्रॉब्लम होगा जिसके चलते